आज सुबह सुबह किट्टू को यहाँ पे तराई करने का काम मिल गया था और किट्टू के पापा ऊपर वाले खेत से नीचे ला रहे थे ट्रैक्टर, क्योंकि उन्होंने आज नीचे वाले खेत में हल लगाना था। तो दीदी और मैं उनकी हेल्प करने चले गए थे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हैवी होता है और अकेला बंदा इसको नहीं उठा सकता। उस दिन मौसम काफ़ी अच्छा था, तो ये दोनों तुरंत नाश्ते के बाद काम पे लग गए थे। इन्होंने हल लगाया और दीदी बीज बो रही थी, तो दीदी इस खेत में गौथ बो रही थी। तब तक किट्टू को एक पका हुआ पुलम भी दिख गया, पर इस पेड़ में अभी ज़्यादा पुलम नहीं आए हुए थे। आज दिन के खाने में मोटी दाल थी, तो बाहर हमने चूल्हे में ही चढ़ा दी, क्योंकि ये बाहर जल्दी गल भी जाती है और टेस्ट में तो आपको पता ही है चूल्हे का खाना कितना टेस्टी होता है। और आज शाम को दीदी ने सारे खेत की सफाई कर दी थी और पूरा प्याज निकाल दिया था, तो मेरा काम था हरे प्याज को अलग करना, जिसकी हम कल सुबह सब्जी बना सके और दिन में पटुड़ी।